हेलो दोस्तों, आज का मेरा रेसिपी है कि सर्दी के दिनों में काढ़ा पीने से सर्दी कम लगता है और सर्दी में भी राहत मिलता है। आज का मेरा यही रेसिपी है कि आज काढ़ा बनाऊंगी और हमारी बच्चियों को भी सर्दी हुआ है, उसके लिए भी काढ़ा बनाने जा रही हूँ। और पानी रख दिए हैं, पानी में उबाल आने दे रहे हैं। पानी खौल गया है, गर्म हो गया है, तो इसमें हम डालेंगे आधी हम तेजपात है, 3 पत्ता तेजपात डाल देंगे। उसके बाद आधी है, इतना कुछ करके रखे हैं, इसको आधी डाल देंगे। तुलसी पत्ता है, इतना तुलसी पत्ता इसमें डालेंगे। उसके बाद इतना अजवाइन है, इतना अजवाइन डाल देंगे इसमें। थोड़ा सा और डाल देंगे, बहुत राहत मिलता है इससे। गोल मरीच डालेंगे, एक चुटकी भर गोल मरीच है, चुटकी भर गोल मरीच डाल देंगे। और इसमें नमक कितना डालेंगे, चुटकी भर नमक डाल देंगे। नमक बहुत जरूरी होता है डालना, बहुत काढ़ा को टेस्टी बना देता है नमक। इसमें हम चाय पत्ती इतना डाल देंगे। थोड़ा सा और डाल देंगे। और चीनी डालेंगे, चीनी डाल देंगे इसमें हम 2 चम्मच चीनी डाल देंगे। और इसको हम हल्का आंच पर 5-7 मिनट इसको पकाएंगे। खूब पक जाएगा हल्का आंच पर। तो देखिए, मेरा चाय को खूब पकाए, इस चाय को खूब पक गया है। 5 से 7 मिनट इसको पकाए हैं, खूब धीमी आंच पे 5-7 मिनट पकाए हैं। और मेरा रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और एक बार इस रेसिपी को इस सर्दियों में काढ़ा बनाकर जरूर पीजिएगा। सर्दी में बहुत राहत मिलता है, कपार का दर्द एकदम छू मंतरी हो जाता है और सर्दी में भी कम ठंड लगता है। इस तरह के काढ़ा पीने से देखिए खूब बढ़िया पक गया, बहुत टेस्टी भी होता है। चाय पीते पीते एकदम दिमाग हल्का हो जाता है। जब काढ़ा पीते हैं तो दिमाग में जो दर्द वर्द रहता है सर्दी में, तो कपार हल्का हो जाता है और सर्दी के दिन में भी थोड़ा कम ठंड महसूस होता है। देखिए और क्या है। और एक बार और बता दे रही हूँ कि अगर वीडियो पसंद आए, रेसिपी पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। तो आज का मेरा रेसिपी यही है। अगला रेसिपी के लिए इंतजार कीजिएगा, मैं डालती रहूँगी।